आपकी कोई ख्वाहिश? जहेज में हमारी बहू यकीनन टीवी फ्रिज के अलावा गाड़ी तो लाएगी। जदीद टेक्नोलॉजी की जदीद सहूलत ह्यूमिडिफायर फैन आपको दे ठंडी हवा। जी हाँ, पानी की ठंडी फुहार के साथ पाकिस्तान में पहली बार, क्योंकि इसमें मौजूद पानी हवा में दर्जा हरारत को करता है कम। 1.5 लीटर पानी की गुंजाइश जो आपको दे 5 से 6 घंटे लगातार आराम। रिमोट कंट्रोल से 3 फैन स्पीड के साथ। हमारे माहिरीन का कहना है ह्यूमिडिफायर फैन के इस्तेमाल से आपकी स्किन की सॉफ्टनेस में इजाफा होता है, आपकी स्किन को तरोताजा और सांस की तकलीफ से महफूज रखता है। एक आम फैन होता है सिर्फ गर्मी का साथी, मगर ह्यूमिडिफायर फैन है गर्मी सर्दी दोनों मौसम का साथी। बिजली का इस्तेमाल 90 वॉट, जिसकी वजह से बिजली ना होने पर यूपीएस की बदौलत ये फैन चले बहुत देर तक। हैरत अंगेज ह्यूमिडिफायर फैन मेट्रो सुपर स्टोर पर दस्तयाब है, या हमसे राबिता करें 0800 224447। जदीद टेक्नोलॉजी से बना फैन, सीधा साधा, बिजली का खर्च भी आधा आधा। जी, आप कुछ कह रहे थे? जी, हमें जहेज में कुछ नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ दुल्हन और उसके साथ में ये फैन।